बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माय बिलॉवड पाकिस्तानी, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ यू विल बी ऑलराइट, एवरीथिंग इज फाइन। अल्लाह मोहम्मद के सत्य आप बेहतरीन होंगे, बेहतरीन जिंदगी गुजारेंगे। हम दुआ गो हैं आप और बेहतरीन जिंदगी गुजारेंगे। पाकिस्तानी, यू आर दी बेस्ट, आई एम दी बेस्ट। देखिए, बेस्ट कंट्री है तो दुनिया की सारी कंपनीज उसी के पास आती हैं जो बेस्ट हो। पाकिस्तान दुनिया में गोल्ड स्पैरो है, यानी कि सोने की चिड़िया है। तो पाकिस्तान से बिजनेस करने की दुनिया की सारी कंपनीज की ख्वाहिश है कि हम पाकिस्तान आए, अपनी प्रोडक्ट बेचें, क्योंकि यहाँ नंबर ऑफ कस्टमर्स बहुत ज़्यादा है। कंट्री हमारा माशाल्लाह बेहतरीन जा रहा है, बेहतरीन डेवलपमेंट हो रही है, बेहतरीन मज़ा आ रहा है। उसी में एक नई कंपनी आई है, दुनिया में मुतारिफ हुई है, उन्होंने पाकिस्तान को अपनी प्रोडक्ट दी है, वो है जिटोर, जिसका कंपैरिजन ही कोई नहीं है। ऑल ओवर दी वर्ल्ड, चाइना में 2018 में बॉर्न हुई, तब पैदा हुई और अभी तक दुनिया की बेस्ट कंपनी के साथ कंपैरिजन कर रही है। अपनी ऐसी प्रोडक्ट दे रही है जो ऑल ओवर दी वर्ल्ड दूसरी कंपनीज नहीं बना पा रही। अगर बनाती हैं तो ज़्यादा प्राइस ब्रैकेट होती है, तो जिटोर ने नॉर्मल प्राइस के अंदर आपको दुनिया जान के सारे फीचर दिए हैं। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, चाइना दुनिया की बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी है, मैशत भी है, बेस्ट मैन भी है, बेस्ट प्रोडक्ट भी उन्हीं की हैं। दुनिया की हर चीज़ चाइना ही बना रहा है। तो मैंने आपको समझाया था, चाइना की प्रोडक्ट पे आजकल आप रिलायबल कर सकते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट ही बहुत हैवी बनाते हैं। पैसे जितने रहते हैं उतने ही बेहतरीन चीज़ें बनाते हैं। जिटोर ऑल ओवर दी वर्ल्ड 40 कंट्रीज में काम कर रही है। 1.5 मिलियन कार्स इनकी ऑल ओवर दी वर्ल्ड दुनिया की हर सड़क पे भाग रही हैं, जो इसकी क्वालिटी, ड्यूरेबिलिटी, कंफर्ट और गाड़ी का मज़े की निशानी है। जी व्यूअर्स, अब मैं आपको जिटोर की डैशिंग बेबी का डिटेल बताता हूँ और इसमें बताता हूँ कि ये दूसरी एसयूवी से क्यों डिफरेंट है, इसमें कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजी है जो इसको दूसरों से ज़्यादा एग्रेसिव, कंफर्ट, मेन चीज़ है इसका ड्राइव। अब मैं आपको जो चीज़ें बताने लगा हूँ, एसयूवी स्पोर्ट्स अल्टीमेट व्हीकल, और ये बेबी आपके स्पोर्ट्स खेलने के लिए बेस्ट है। सबसे पहले गाड़ी की फ्रंट की बात करते हैं। आज मेरे पास अच्छा लाइट्स डीआरएल इनके ऊपर दिए हैं, जो लेटेस्ट गाड़ियाँ 2025 न्यू टेक्नोलॉजी है, ये डीआरएल है इसका। उसके एलईडी लैंप्स के साथ आपका वन मेन ये है, दूसरा ये। अब पहले होता था कि ऊपर लाइट्स नीचे डीआर, अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखें, इसका डिज़ाइन सबसे ज़्यादा यूनिक है, डिज़ाइन सबसे ज़्यादा प्यारा है और इसीलिए ये सबसे ज़्यादा फेमस हुई हुई है एसयूवीज में। इसकी जो हॉर्स पावर है 156, 156 घोड़े आपको भगा के लेके जा रहे हैं, 230 न्यूटन मीटर है और 1.5 TCI टर्बो चार्ज इंजेक्शन इसमें इंजन दिया गया है, जो इसकी माइलेज और इसकी ड्राइव को और कंफर्टेबल बनाता है। इन सिटी 11 से 12 किलोमीटर, आउट सिटी 14 किलोमीटर। तो गाड़ी बेबी दी बेस्ट है। जो प्राइस है वो 84,65,000 है, यानी कि जितनी भी एसयूवी पाकिस्तान में है वो सारी 1 करोड़ के करीब है, और ये वाले फीचर भी नहीं है। फ्रंट पे सेंसर दिए हैं, रियर पे सेंसर दिए हैं। दूसरा एक और चीज मैं बताता हूँ कि अगर रात के अंधेरे में गाड़ी खड़ी हुई है तो ये आप गाड़ी के पास जाएंगे, की इसके पास जाएगी तो ऑटोमेटिकली इसकी लाइट्स ऑन हो जाएंगी। अभी अंधेरा नहीं है तो अभी ऑन नहीं हो रही। इसमें वो फीचर है जो दूसरी एसयूवीज में नहीं है। फ्रंट मैंने आपको दिखा रहा हूँ। अब बम्पर की बात करें, बम्पर और जो बोनट है वो बेहतरीन पियानो टच के साथ है, थोड़ा मैट और टच दिया है। ग्रिल देखें, अब हैवल ने रिसेंटली ये डिजाइन की ग्रिल दी है, क्योंकि 2025 में ये ग्रिल आई है। फ्रंट की मैंने आपको दिखा रहा हूँ, जिटोर का लोगो लगा हुआ है। कंपनी ने बहुत हाई क्वालिटी की गाड़ी बनाई है जो दूसरी एसयूवी से डिफरेंट है, डिजाइन बहुत प्योर है। अब बोनट की बात करें, एक करेक्टर लाइन दी है यहाँ पे कर्व, जो कसम गाड़ियाँ होती हैं कि करेक्टर लाइन राइट और लेफ्ट बहुत कम होती है, सेंटर में होती है। जाइंट बोर्ड है, 1500 सीसी इंजन है। साइड की प्रोफाइल की बात करते हैं, आप साइड दिखाते हैं आपको कि साइड से भी कितनी खूबसूरत है। अच्छा, फेंडर्स मैंने आपको बताया कि एसयूवीज के फेंडर छोटे होते हैं और सेडान के फेंडर बड़े होते हैं, क्योंकि ये भागने वाली अच्छा, दूसरा ये 4x2 है, 4x4 नहीं है कि आप समझें कि ये 4x4 है, 4x2 है, लेकिन उसमें भी इसकी पावर बहुत ज़्यादा है। अब अलाई रिम और टायर देखिए, 19 का टायर है, अलाई रिम है, और इसकी जो वेंटिलेटेड डिस्क है, अभी जान आके डिस्क दिखाते हैं। इधर आ जाए मेरे पास, थोड़ा कैमरा लाइन दिखाएं, मैं आपको डिस्क दिखाएं। इसकी जो डिस्क है ना वो वेंटिलेटेड डिस्क है, ताकि गाड़ी की स्पीड या पाकिस्तानी टेम्परेचर के अकॉर्डिंगली अगर डिस्क गर्म हो जाएगी तो ब्रेक नहीं लगाएगी। इसमें वेंटिलेटेड डिस्क दी है। साइड में अब रीटेक मिरर विथ 360 कैमरा, कि गाड़ी 24 घंटे अपने आप की हिफाजत करेगी, अपना ध्यान रखेगी और आपका ध्यान रखेगी। दरवाजे आ जाए, अब मेरे पास हैं, देखें ये वो टेक्नोलॉजी के डोर ओपनर्स हैं जो वो दे रही है रोज राइस और बड़ी कंपनीज दे रही हैं, तो जिटोर ने वही टेक्नोलॉजी दी है। इसको ओपनिंग में दिखाता हूँ। डोर में एक करेक्टर लाइन दी है, ये दूसरा कर्व दिया है, ये जिससे इसकी डिजाइनिंग और स्टाइल
बेहतरीन हो गया है। दूसरा क्रोकोडाइल स्टाइल की एक स्ट्रिप दी है जो पूरी गाड़ी में राउंड होते बैक साइड जाती है, यानी कि किसी चीज़ की कमी नहीं दी। दूसरा सिल्व इसका क्रोमिंग का जो काम दिया उन्होंने, यहाँ से शुरू होता है योर डिज़ाइन विंडो, पूरी की पूरी गाड़ी पे ट्रिम हुआ है। ये चीज़ें इस गाड़ी को दूसरी एसयूवी से डिफरेंट करती हैं। फ्यूल टैंक इसका 57 लीटर का है। और अब बैक साइड से दिखाते हैं, ये पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा फेमस होने वाली एसयूवी है। इसकी जो लाइट्स है ना, वो लैम्बोर्गिनी डिज़ाइन दिया है, उन्होंने भी यही डिज़ाइन बनाया हुआ है, तो ये इसलिए पाकिस्तान में इतनी फेमस हुई है। DRL है, इंडिकेटर्स हैं, बैक लाइट है। अच्छा, बैक साइड से देखिए ग्रेसिवनेस, और कंपनी का लोगो, जिटोर का मॉडल है, डैशिंग। नंबर प्लेट्स के लिए उन्होंने लाइट्स ऐसी दी हैं कि आप विजिबिलिटी ज़्यादा होगी, बैक सेंसर दिए हैं। एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, जो इसका बैक साइड का जो बम्पर है ना, वो भी सेम और सेम उन्होंने लैम्बोर्गिनी का डिज़ाइन दिया, जो उनकी एसयूवी लेटेस्ट मॉडल की लॉन्च हुई है। टेल गेट की बात करें तो ऑटोमेटिक बटन दबाएंगे तो होने के बाद बताता हूँ। बैक साइड भी लाइट देखें, साथ बैक कैमरा है, और बैक स्पॉइलर भी सेम और सेम लैम्बोर्गिनी जैसा है। वाइपर दिया है, गाड़ी में मज़ेदार चीज़ें आ रही हैं। राउंड आपको हम लगवा रहे हैं ताकि आपको पता लगे कि इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें आपको मिलेंगी। जी वीवर्स, अब मैंने आपको बाहर का राउंड तो लगवाई दी है। स्ट्रॉन्ग गाड़ी है, वेट वाइज, लेंथ वाइज सारी एसयूवी से बड़ी है, 5 सीटर में जितनी भी है। और 5 सीटर की जो प्राइस वैल्यू है, जो प्राइस है, उसमें तो ये दी बेस्ट है। 80, बाकी सब 1-1 करोड़ रुपए की हैं, लेकिन उसमें फीचर नहीं है। ब्लाइंड स्पॉट सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आजकल गाड़ियों में, क्योंकि पीछे से आने वाली ट्रैफिक आपको जस्ट अ ब्लिंक ऑफ आई, यानी कि आपकी आंख झपकते ही आपके साइड मिरर में, आपकी स्क्रीन पे विजिबल हो जाएगा। ब्लाइंड स्पॉट ये होता है। दूसरा, बड़ी गाड़ियां जितनी भी हैं उनमें नहीं दे रहे, क्योंकि वो टेक्नोलॉजी, वो फीचर सबसे ज़्यादा बेहतरीन है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी एंट्रेस, जो सबसे ज़्यादा इसकी रॉयल है। देखें, ये इनविजिबल, यानी कि डोर ओपनर आपको नज़र ही नहीं आएंगे। आप जस्ट गाड़ी को ऑन करेंगी तो ये भी आपको वार्म वेलकम करेगी जी, बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी। आप देखें, टू टूर इंटीरियर, यानी कि डबल कलर, 1 2, यानी कि किसी एसयूवी में डबल कलर नहीं दे रहे, सिंगल ही दी जा रही हैं। खूबसूरती वाइज काम नहीं हो रहा, लेकिन जिटोर की डैशिंग खूबसूरती में और टेक्नोलॉजी में दी बेस्ट है। अच्छा, दरवाजे बहुत ज़्यादा हैवी हैं। देखें, पाकिस्तान में बनने वाले दरवाज़ों की ये देखें, इसका मैंने आपको बताया था कि इतना चौड़ा इसलिए है क्योंकि इसके डोर्स में भी सेफ्टी फीचर्स हैं। 6 एयरबैग्स हैं, पैसेंजर के लिए और ड्राइविंग पैसेंजर दोनों के लिए। कर्टन एयरबैग हैं, पिलर्स के अंदर भी एयरबैग दिए हैं, 6 एयरबैग, जो दूसरी एसयूवीज में नहीं है। कि यार अगर खुदा ना खासा एक्सीडेंट हो जाए तो कस्टमर तो बचे, ताकि वो दोबारा लेने वाला बने। हर चीज़ उन्होंने रेडी की है। अब मैं आपको इसके अंदर लेके जाने लगा हूँ और इसकी अंदर से दिखाता हूँ। अब मैं सबसे पहले डोर की बात करें, ये एक उन्होंने न्यू टेक्नोलॉजी, न्यू चीज़ बनाई है। दूसरी गाड़ियों में ये फाइबर दिया है, लेकिन ये कोई और चीज़ है। मैं नेल फेर रहा हूँ, लेकिन फील हो रहा है कि कोई फैब्रिक नहीं है, मेटल है। अच्छा, इसके अंदर डोर ओपनर और वॉइस कमांड के लिए दिया है। इसके अंदर वॉइस कमांड है, ओपनर इसका दिया है, टू टोन। अच्छा, लेदर रॉयल लेदर है। कंपनी इसमें भी प्लास्टिक यूज़ कर रही हैं, यहाँ भी प्लास्टिक यूज़ कर रही हैं, लेकिन इसमें ये भी लेदर है, ये भी लेदर है। और एम्बियंट लाइट कम से कम 64 कलर्स की होंगी। आपका कप होल्डर, आपका फाइल होल्डर, दरवाजे में पूरी की पूरी इंडिकेशन कंप्लीट है। अब इसके अंदर दिखाते हैं हम आपको एम्बियंट लाइट्स, विच ईच एंड एवरीथिंग। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये बटन किस लिए है। ये बटन इसलिए है कि गाड़ी आपने अपनी लाइट अप एंड डाउन करने के लिए, कि गाड़ी को अगर नीचे लाइट चाहिए आप नीचे कर सकते हैं, ऊपर चाहिए तो ऊपर से कर सकते हैं। राइट लेफ्ट मिरर, रीटेक मिरर आप यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। अच्छा, डैशबोर्ड की बात करें, जो सबसे कीमती और खूबसूरत है, इसका 1 कलर विद ग्रीन, 2 कलर में है। ग्रीन पाइपलाइन दी हुई है, और ये पूरी देखें, आजकल स्विक में भी ये दिया है, यहाँ से शुरू होती है एसी वेंट और पूरी गाड़ी में ट्रैप करती रहती है, वहाँ तक जाती है। ये इस गाड़ी को दूसरी गाड़ियों से डिफरेंट बनाती है। तीसरा, इसमें 6 स्पीड ट्रांसमिशन लगी है, पैडल शिफ्टर। अभी जान आए दिखाएं इनको, पैडल शिफ्टर प्लस, यानी कि आप एक दफ़ा गाड़ी लेंगे जितने मर्जी गेयर चेंज कर सकते हैं, ऑटो चला सकते हैं, मैनुअल चला सकते हैं। पहाड़ पे चढ़नी कैसे है, उतरनी कैसे है, बच्चे दरवाज़ा खोलेंगे। इसमें ऐसा दिमाग उन्होंने डाला है जो दूसरी एसयूवीज में नहीं है। अब हम स्टीयरिंग की बात करते हैं। स्टीयरिंग इसका बहुत ज़्यादा स्पोर्टी लुक है, नीचे से सीधा है, राउंड दिया है और एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे आप अकॉर्डिंग टू योर हाइट कर सकते हैं। और स्टीयरिंग में मल्टीमीडिया स्टीयरिंग है, आपके वॉइस कमांड्स हैं, आपका क्रूज कंट्रोल है, आपका सिस्टम है, एसी का ईच एंड एवरीथिंग। दूसरा, अब इसको मैं ऑन करके दिखाता हूँ आपको मेरी जान। अब मैं इसको ऑन करता हूँ, देख, अच्छा बटन दिखाएगा, मैं आपको आप मेरे पास उधर से आ जाएं। जुनेद भाई मेरे साथ वीडियो बनवा रहे हैं, जो इस कंपनी के हेड हैं,
ये इसका ऑन है। अब मैं आपको ये भी ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए जिटोर, ये वो मज़ा, वो चीज़ें देगी जो आपको दूसरी एसयूवीज़ नहीं दे सकती। मल्टीमीडिया स्टीयरिंग आपका यूरो 6 का इसमें इंजन लगा है जो बहुत हैवी हॉर्स पावर और टॉर्क रेडी करता है। पूरा का पूरा मल्टीमीडिया स्टीयरिंग। अब इसके बाद आपको जो मेन चीज़ें हैं वो दिखाता हूँ। जुनेद भाई मेरे पास है, मुझे बताई जा रहे हैं, थैंक यू। सबसे पहले आपका कूल बॉक्स, यानी कि गाड़ी के अंदर ही फ्रिज है, जो दूसरी एसयूवीज़ में नहीं है कि आपकी गाड़ी वो आता है उसके अंदर। रेंज रोवर में या बहुत कम से कम 10 करोड़ वाली गाड़ी, इसमें आपका अपना फ्रिज, आप कुछ भी चिल्ड करके इसमें रख सकते हैं और अपनी जर्नी को और मज़ा कर सकते हैं। अब मैं इसको ऑफ करता हूँ। ये फीचर दूसरी एसयूवीज़ में नहीं है। दूसरा वायरलेस चार्जर, आपके पास फ़ोन हर एक के पास है। और जी व्यूअर्स, अब गाड़ी की जो स्मार्ट की है मैं बताता हूँ, ये की दिखाएगा की ऐसी है जैसे कोई स्पेसशिप हो। इसके अंदर लॉक अनलॉक, और अगर आप होल्ड करके रखें तो अपना ट्रंक भी ऑन कर देगी। स्मार्ट एंट्री और इनविजिबल हैंडल्स, आपको जस्ट आप ऑन करेंगे तो ये ओपन हो जाएंगे और आपको वार्म वेलकम, मैंने आपको बताया। अंदर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ब्लाइंड स्पॉट, अट्रैक्शन ग्रिड, और दूसरा देखें ये आपकी वेंटिल जो सीट्स है लामा स्पोर्ट के साथ है और इलेक्ट्रिक है। देखें ये इलेक्ट्रिक नीचे जा रही है, उसके बाद बैक, ये देखें ये टेक्नोलॉजी, ये फीचर दूसरी गाड़ियों में नहीं है। और इसको अब मैं आपको स्टार्टिंग दिखाता हूँ। ये बेबी स्टार्ट हो गई है। तीसरा, मैं इसका वॉइस का मोड है कि आप वॉइस से सनरूफ ओपन कर सकते हैं, आप अपने विंडोज़ ओपन कर सकते हैं। तीसरा, आप उधर से आ जाए मेरे पास, अब बाकी काम हम उधर से दिखाते हैं इनको। गाड़ी में दुनिया की बेहतरीन टेक्नोलॉजी के साथ बेहतरीन फीचर हैं। ईवीडी, लेन असिस्ट, बच्चे अगर दरवाज़ा खोल लेते हैं तो उसको गाड़ी सेंसर करेगी और उसको ऑफ कर देगी। आपका जो फ्रिज है, ये देखें ये फ्रिज है आपका, ये मैंने आपको पहले भी दिखाया, ये किसी एसयूवीज में नहीं है। बाकी वायरलेस चार्जर, आपका ओपनर और पूरा का पूरा। अच्छा, ये जो माउस है आपकी, ये एलसीडी ऑपरेट करने के लिए है। आप एलसीडी लेकिन यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। किसी चीज़ की कमी नहीं थी। सनरूफ देखिएगा, पैनोरामिक सनरूफ है, जो इसकी डिज़ाइन है इसकी खूबसूरती को दी बेस्ट बनाता है। पूरी की पूरी जो जिसका रूफ है, मून रूफ, वो मज़ेदार दिया है कंपनी ने। ये वॉइस कमांड से भी खोल सकते हैं, मैनुअली ऑपरेट कर सकते हैं। और जो लेदर दिया है सीट्स का, वो रॉयल लेदर यूज़ किया पूरी की पूरी गाड़ी के अंदर, किसी चीज़ की कमी नहीं रखी कंपनी ने। अब मैं आपको बैक साइड से दिखाता हूँ बैठ के कि बैक साइड से ये भी कितनी ज़्यादा हसीन और खूबसूरत है। आप उधर से आपको दिखाएगा, देखें आपका हेड रूम, आपका लेग रूम भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार और ज़्यादा है। लाइट देखें, आपके स्पॉटर देखें। दूसरा, बैक साइड के भी एसी वेंट्स दी हैं, आपकी स्टोरेज बॉक्स दिया है। ये पूरा का पूरा फ्रिज इसके अंदर रहेगा। बैक साइड में भी आप ऐसे फील करेंगे जैसे रॉयल कार ली है। और दूसरा, स्पीकर इसके दरवाजों के अंदर अवेलेबल हैं जो दूसरी एसयूवीज में नहीं है। गाड़ी का आपको ट्रंक ऊपर करना है तो कोई आपने फुट नहीं यूज़ करना, कुछ जस्ट आपके पास की एक जो स्पेसशिप की है वो होनी चाहिए, आपने जस्ट अनलॉक करना है और इसके जस्ट आपने होल्ड करके रखना है तो बेबी अपना बूट ऑन कर देगी। और ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसे फीचर दूसरी एसयूवीज में नहीं है। इसमें एबीएस दी है जो दूसरी गाड़ियों से बेहतरीन काम करती है। दूसरा, आप स्पेयर व्हील दिया है इसके अंदर गाड़ी के लिए, जो इस गाड़ी की विजिबिलिटी और मज़े को डबल करता है। ऑन करके दिखाया है, इसी बटन को आप पुश करके रखेंगे तो ये भी अपना बूट ऑफ कर देगी। अब आप गाड़ी के अंदर इधर से आए, मैं इधर से आता हूँ। इनको 2-3 चीज़ें हमने जो बतानी है कस्टमर्स को। देखिए वीवर, सेंसर से लेस गाड़ी है पूरी की पूरी। देखिए आप अंदर बैठते आपको फील होगा कि आपने रॉयल कार लिया है। सनरूफ मैंने आपको दिखाया, जस्ट वन पुश पे सनरूफ आप ऑन कर सकते हैं, वॉइस कमांड पे ऑन कर सकते हैं। एसी दी बेस्ट है, दी और थ्रो देखें एसी की, जस्ट आपने पैनल जो है वो टच पैनल है। गाड़ी की प्राइस, फीचर, क्वालिटी, ईच एंड एवरीथिंग मैंने आपको दिखाया है कि यार दी बेस्ट है। अब सनरूफ मैं आपको दिखाता हूँ, वन पुश पे सनरूफ है इसका। और एसयूवीज की निशानी है कि यार ये दी बेस्ट कंपनी। और लेदर मैं आपको दिखाने लगा था, ये देखिएगा लेदर इसका कितना बेहतरीन। स्पोर्ट्स सीट्स हैं विद लांबा स्पोर्ट्स, पूरे के पूरी टेक्नोलॉजी, पूरे के पूरे फीचर्स इसके अंदर अवेलेबल है। इसमें जो कंपनी आपको फीचर दे रही है, जो टेक्नोलॉजी दे रही है, वो मैंने आपको बताया 156 हॉर्स पावर। और अब आप गाड़ी का राउंड इनको लगवाएं और दिखाएं कितनी ज़्यादा खूबसूरत और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ ये गाड़ी दी गई है, जो आपको ऑफर करती है दूसरी कंपनीज में। ये ब्लाइंड स्पॉट इसके अंदर दिया गया है, ESP, ABS, EBD, TCS, HBA, यानी कि हिल स्टेट, पहाड़ पे चढ़नी कैसी उतरनी कैसी है। और आपको आप लाइन चेंज करेंगे तो आपको वार्निंग देगी। पूरी की पूरी गाड़ी लेस है पूरे के पूरे इक्विपमेंट से। 6 एयर बैग, कर्टन एयर बैग सिस्टम, ईच एंड एवरीथिंग इसके अंदर कंपनी ने बिल्ट इन दिया है। अब मैंने आपको गाड़ी चारों तरफ से दिखा रहा हूँ कि यार मज़ेदार एसयूवी में नंबर 1 पे इस टाइम
जिटोर डैशिंग ही है। व्यूअर्स देखें, मज़ेदार चीज़ के लिए मज़ेदार होना ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रिज के साथ वाली गाड़ी, अब मैं आपको इसका बोनट खोल के दिखाता हूँ कि इसके बोनट के अंदर जो इसका इंजन दिया है। गाड़ी ऑफ़ करता हूँ मैं, एसी भी ऑफ़ करता हूँ, और अब मैं आपको इसका दिल दिखाता हूँ जो कंपनी ने बेहतरीन बनाया है। दिल का ही काम होता है, माई माई लव, माई कंट्री फ्लैग। अब मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ। अब मैं आपको इसका दिल दिखाता हूँ कि इसका दिल कितना बेहतरीन बनाया है कंपनी ने, कि आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। देखिए 1.5 CTA टर्बो चार्ज इंजेक्शन इसके अंदर दिया हुआ है, कितना कूल इसका इंजन